नमस्कार जी। आज हम बात करेंगे टिनिटस की प्रॉब्लम के बारे में। मतलब कानों में घंटी बजना। कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि जैसे कान में एक अलग से साउंड सुनाई देता है, घंटी सी बजती है कान में, तो उससे काफी प्रॉब्लम होती है, काफी इरिटेशन होती है कि कान में ये घंटी क्यों बज रही है। उसे तो जैसे टिनिटस की प्रॉब्लम बोलते हैं। न्यूरोथेरेपी का एक ट्रीटमेंट बताती हूँ आपको, जिससे घर पे करेंगे आप काफी राहत मिलेगी। और ये ट्रीटमेंट आप बहुत ही आसानी से घर पे खुद ही कर सकते हैं। आइए मैं बताती हूँ। सबसे पहले हम ये देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये देखिए, ये कान के नीचे का हिस्सा है, इसको ऐसे पकड़ेंगे, थोड़ा सा ऐसे करके खींचेंगे, दबा के इस तरह से, फिर यहाँ से खींचेंगे, थोड़ा दबा कर खींचेंगे हम। ये देखिए पीछे को, इस तरह से पीछे को खींचा मैंने। ये हम 10-10 सेकंड के लिए होल्ड रखेंगे इस तरह से। ये देखिए यहाँ से पूरा थोड़े से पकड़ के ऐसे करके खींचा मैंने पीछे को। इसे फिर इधर ऊपर को खींचा है, देखिए, फिर इधर। ये एक स्टेप हो गया। दूसरा स्टेप देखिए, ये देखिए मैंने यहाँ से, ये देखिए यहाँ ये हो गया ना, यहाँ से इस तरह से पीछे को मैंने दबा के रखा इधर ऐसे। ये 10 सेकंड के लिए ऐसे रखेंगे। उसके बाद ये यहाँ से पकड़कर इस तरह से दबाएंगे हम 10 सेकंड के लिए। फिर ये नीचे को 10 सेकंड के लिए दबाएंगे। फिर यहाँ से ऊपर पकड़ के ऊपर को 10 सेकंड के लिए दबाएंगे। उसके बाद हम यहाँ से लेके, ये देखिए ऐसे क्लॉकवाइज, हमने यहाँ से स्टार्ट किया क्लॉकवाइज। ये देखिए ये जगह है, यहाँ से हम क्लॉकवाइज स्टार्ट करेंगे इस तरह से, क्लॉक करेंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरह से, इस तरह से, ये देखिए इस तरह से, ये कान के पीछे तक यहाँ तक करेंगे इस तरह से क्लॉकवाइज। फिर से करेंगे ये चीज हम 3 बार, ये पूरा क्लॉकवाइज करेंगे। उसके बाद हम हाथों का ये ऐसे करके 2 उंगलियों को लेंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से जोर जोर से खींचेंगे। ये काफी यहाँ की स्किन गर्म हो जाएगी इस तरह से। 10-12 सेकंड हम ये करेंगे, रुकेंगे, फिर से करेंगे। उसके बाद लास्ट में हम अपने ऐसे दोनों हाथों को दोनों कानों पे बड़े आराम से इस तरह से रखेंगे और अच्छे से प्रेशर से दबाएंगे इस तरह से। फिर 6 सेकंड के लिए होल्ड रखेंगे, फिर ऐसे धीरे से छोड़ देंगे, ठीक है। फिर रखेंगे, फिर छोड़ देंगे, फिर रखेंगे, फिर छोड़ देंगे। इस तरह से हम 10 बार करेंगे। ये चीज दबाएंगे, फिर छोड़ देंगे। तो ये सिर्फ इतना इजी सा है। ये हमारी न्यूरोथेरेपी में ये काफी वर्किंग है। कानों में जो घंटी बजती है टिनिटस की प्रॉब्लम के लिए, घर पे आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। नमस्कार।